જે સોમનાથમાંથી સમાચાર મળી આવ્યો છે મહાસવરાત્રીના પાવન પર્વે જગ વિખ્યાત સોમનાથ મંદિર આંગણે સાઠ ટંડ રેતીમાંથી ભવ્ય રેત શિલ્પો તૈયાર કરવામાં આવ્યા છે શ્રી સોમનાથ ટ્રસ્ટના સંકલનમાં ઓડિશાથી પધારેલા પ્રખ્યાત સેન્ડ આર્ટિસ્ટ નારાયણ સાસુ અને તેમની ટીમ દ્વારા ગણપતિજી, શિવ પાર્વતી, કાર્તિકી તેમજ શિવ તાંડવ અને સોમનાથ મંદિરના અદ્ભુત શિલ્પો સજાવ્યા છે मेहनत की तैयार लीटर पानी नो था आ, नमस्कार आ, मेरा नाम नारायण साहू है और मैं एक सैंड आर्टिस्ट हूँ आज को 20-25 साल से सैंड आर्ट करते आया हूँ और हमें खुशी हो रहा है कि आज हम लोग को एक महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य सोमनाथ जैसी जगह पे हम लोग को एक सैंड आर्ट करने की मौका मिला है तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन सैंड आर्ट कर रहे हैं दो सैंड आर्ट मंदिर के अंदर कर रहे हैं और एक सैंड आर्ट जो है बीच पे कर रहे हैं बीच पे जो सैंड आर्ट कर रहे हैं इसमें 20 से 25 टन सैंड यूज हुआ है और सैंड और वाटर को मिश्रण करके हम लोगों ने यहाँ पे एक स्कल्पर बना रहे हैं जो की सोमनाथ मंदिर बना रहे और मंदिर के अंदर जो दो सैंड आर्ट कर रहे